क्या आपको मालूम है ईगल अपनी आंखें बंद करके भी देख सकती है। दरअसल ईगल की आंखों पर एक पारदर्शी झल्ली होती है जो इसकी आंखों को धूल मिट्टी से बचाती है। नंबर 2, क्या आप जानते हो कंगारू अपनी पूंछ के बगैर जंप नहीं लगा सकता क्योंकि इनकी पूंछ ही इन्हें बैलेंस रहकर छलांग लगाने में मदद करती है। और कंगारू की पैर काफी ज्यादा मस्कुलर भी है, इसलिए इसे कंगारू का तीसरा पैर कहा जाता है। नंबर 3, सी टर्टल के अंडे से मेल पैदा होगा या फीमेल, ये उसके आसपास के तापमान पर निर्भर करता है। अगर तापमान 27.7 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है तो मेल पैदा होता है। क्या आपको कछुए पसंद है? नीचे कमेंट कीजिए।